अस्सलाम वालेकुम। अच्छा अली भाई, ये आवाज़ चेक करें जो आप कहते थे ना एसी चलाने पे ब्लोर वाली साइड पे यहाँ से फील होती थी। ये आवाज़ ज़रा पहले गौर से सुने। ठीक है जी, ये पैसेंजर साइड से इधर से फील होती है, लेकिन ये आवाज़ यहाँ से सनरूफ के पास से देखें, अभी आवाज़ आ रही है। ठीक है, ये यहाँ से ना सनरूफ की यहाँ से अंदर से आती है। ये मैंने लाइट खोली है, छोटी जो पैसेंजर साइड पे होती है।